एक छोटा सा प्यारा पप्पी था। उसका नाम था गोलू। गोलू को खाना बनाना बहुत अच्छा लगता था। एक दिन उसने सोचा, आज मैं खुद खाना बनाऊंगा। गोलू रसोई में गया, शेफ की टोपी पहनी और एक कटोरा निकाला। उसने दूध डाला, थोड़े चावल डाले और प्यार से सब मिलाया। धीरे धीरे गैस जलाई और खुश होकर गाना गाने लगा। थोड़ी देर में गर्मा गर्म स्वादिष्ट खाना तैयार हो गया। गोलू ने अपने दोस्तों को बुलाया, सबने मिलकर खाना खाया और बोले, वाह गोलू, तुम तो बहुत अच्छे शेफ हो। गोलू खुश हो गया